Assalamu alaikum viewers, this is Aijaz Qureshi from Toronto, Canada with today's Aijaz Qureshi show episode. We have been doing lots of talking about holistic child care development, and we went through four major domains of holistic development. There are total five domains, and we had Shafia Rafique on our show one day. And she talked about holistic child development, and there was so much interest shown by people that we had to create this mini series of five shows to cover each domain in detail in each episode. Today is the fifth episode of the show and a series of the shows, and we're going to talk about holistic child development, domain number five, self-help and awareness. Our expert today is again Shafia Rafique. She's an educationist. She is a childcare coach. She's a speaker, motivational speaker. She's ECCE expert. She's ECD expert. ECD is early childcare development. She's CEO and owner, principal of Little Fellow Daycare and Elementary School in Islamabad, Pakistan. Let's welcome our esteemed guest, Shafia Rafique. Shafia Rafique, welcome to the show. Thank you so much. Assalamu alaikum to all the viewers, and assalamu alaikum to you as well. And very happy to be here. And today, as you know, that we are going to talk about holistic child development, the fifth domain, and which is self-help and adaptive. Awesome. Yeah. Awesome. Thank you so much. Let me read a few comments. People are hopping on. Ikra Hamid is from Karachi, and she's saying hello, sir. Hello, assalamu alaikum, Mikra. How are you? I hope you're doing well. Samira Bhatt from Sweden is saying, assalamu alaikum, sir. Wa alaikum assalam. And she's asking how I am. I'm good, alhamdulillah. And I believe so is Shafia Rafique as well, right? I'm good, thank you. Thank you. So, since today is our last show of the series, five show, thank you so much, first of all, for giving us so much informative sessions that people have really, really enjoyed, and they're deploying them into their life, especially the parents who have small children at their household, or the parents-to-be, those mothers and fathers who will have their baby soon, and they have to pre-plan what they're going to do to develop their baby into a good human being. So thank you so much. Can we do a quick recap in like 2 minutes of the previous four domains, so we can connect the fifth domain to those four domains? Sure, I can do that. Thank you. When we started from holistic child development. And then Mr. Aijaz came to know that there are five domains, which are the holistic development of a child. And then he insisted that we should be doing the show on these five domains separately, so we can discuss all these five domains. So that's the start we taken like how many weeks back? I don't exactly remember, but yes, at least 6-7 weeks, I believe. The very first domain which we talked about was physical development of a child. Or physical development of a child, jo hai, uske andar humne bachon ke physical development ki baat ki thi, unki jismani nashonuma ki humne baat ki thi, ki wo kis tarah se bade hote hain, aur unhe kis tarah se foods and nutrition ki zarurat hoti hai, aur kis tarah se aap unhe healthy eating mein engage kar sakte hain, healthy activities mein engage kar sakte hain, unki achhi physical growth ke liye. उसके बाद हमने बात की थी सेकंड डोमेन में कॉग्निटिव डेवलपमेंट की. कॉग्निटिव डेवलपमेंट इज बेसिकली अ ब्रेन डेवलपमेंट और लर्निंग डेवलपमेंट, आपका अंडरस्टैंडिंग. तो हमने उसमें ब्रेन के डिफरेंट एस्पेक्ट्स की बात की थी कि वो किस तरह से ग्रो होता है और कितना सेंसिबली बच्चा उसको अंडरस्टैंड करता है और लेके चलता है. इसी तरह से हमने थर्ड डोमेन में सोशल एंड इमोशनल डेवलपमेंट होता है, जिसमें हमने बच्चे के सोशल एंड इमोशनल एस्पेक्ट्स पे बात की थी कि बीइंग पेरेंट्स आप किस तरह से बच्चों को सोशली एंड इमोशनली कनेक्ट भी कर सकते हैं और उनकी बेटर डेवलपमेंट में उनको हेल्प कर सकते हैं. इट्स नथिंग टू डू ओनली विद द सोशल डेवलपमेंट, बट एन एडल्ट कैन कॉन्ट्रीब्यूट इन टू इट. तो दैट्स व्हाट वॉज द थर्ड डोमेन. एंड द फोर्थ डोमेन व्हिच वी टॉक्ड अबाउट वाज लैंग्वेज एंड लिटरेसी.
और लैंग्वेज एंड लिटरेसी में बच्चे के लैंग्वेज डेवलपमेंट पे हमने बात की थी, और लैंग्वेज डेवलप होने के साथ साथ लिटरेसी कैसे डेवलप होती है उस पर हमने बात की थी कि लैंग्वेज बच्चे किस एज में बोलना स्टार्ट करते हैं, लेकिन हमें बोलने से ज़्यादा हमने जिस पे बात की थी वो अंडरस्टैंडिंग पे बात की थी कि वो वॉर्म से ही लर्न करना स्टार्ट कर देते हैं. दे स्टॉप लिसनिंग टू देयर पेरेंट्स एंड एज सून एज द चाइल्ड इज बॉर्न दे अंडरस्टैंड योर एक्शंस रिएक्शंस एवरीथिंग. एंड एज सून एज ही स्टार्ट्स अंडरस्टैंडिंग, और जब वो एक सर्टन एज में जाता है बच्चा, तो वो फिर उसको एक्सप्रेस करना शुरू कर देता है, बोलना शुरू कर देता है, लैंग्वेज ऑटोमेटिक डेवलप होना शुरू हो जाता है. फिर हमने लिटरेसी की बात की थी कि जब बच्चा बोलना शुरू करता है तो उसकी लिटरेसी कैसे डेवलप की जाए, और उसको किन किन एक्टिविटीज़ में इंगेज रखा जाए कि उनकी उनको आप हेल्प कर सकें अच्छे तरीके से. इनिशियली अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन में उनको पढ़ाने में आप किस तरह हेल्प कर सकते हैं. And here we are with the fifth domain, self-help and adaptive. Exactly, which is the self-help and awareness. So let's talk about self-help, that how children can be self-helped or self-supported. बिल्कुल, जैसे कि हमने पिछले सारे डोमेन्स में बात की थी कि हम बच्चों को लेके बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव हो जाते हैं, और पुराने वक्तों में अगर देखा जाए तो पेरेंट्स उस वक्त भी केयरिंग होते थे, लेकिन केयरिंग को ओवर प्रोटेक्टिवनेस में कन्वर्ट करना या उसको उस तरह से डील करना, इट्स नॉट फेयर. सो बेसिकली सेल्फ हेल्प एंड अवेयरनेस का यही है कि आपने अपने बच्चे को किस तरह से उनको अपने पैरों पे खड़ा होना सिखाना है, उनको छोटी छोटी चीज़ों को खुद करना इनिशियली शुरू से ही सिखा देना है, और भाग भाग के उनको नहीं पकड़ना, और उनको थोड़ा सा स्ट्रांग बनने देना है, और उनकी आदतें खराब नहीं करनी इन अदर टर्म्स. क्योंकि जो भी पेरेंट्स मेरे पास आते हैं मुझे कहते हैं कि अब ये बच्चे जब 5, 6, 7 की एज में जाते हैं, तो आपको पता है कि उस एज में बच्चे को बहुत सारी चीज़ें आनी चाहिए, और वो बच्चे हमारे पास आते हैं जब तो वो चीज़ें नहीं कर रहे होते, और पेरेंट्स आर वेरी मच वरीड के ये तो एक ग्लास पानी लेके नहीं पीता, ग्लास वहीं छोड़ देता है, अपनी प्लेट वहीं छोड़ देता है. तो फिर उनको पूछा जाता है कि आपने बचपन में इनके साथ क्या किया है. तो ये वही बचपन है जिनमें आप उनको पानी का ग्लास भी नहीं पकड़ने देते कि ये पानी गिर जाएगा और आपको क्लीन करना पड़ेगा. ग्लास टूट जाएगा। आप ग्लास टूट जाएगा, और जब आप अपना कंफर्ट देखते हैं उस वक्त बेसिकली आप अपने कंफर्ट को तबाह कर रहे होते हैं आने वाले सालों के लिए, बिल्कुल तो और बच्चे को भी डिसेबिलिटी सिखा रहे होते हैं. बिल्कुल सो बेसिकली सेल्फ हेल्प कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है. सेल्फ हेल्प इसमें बहुत इंटरेस्टिंग एलिमेंट है जो मैं यहाँ डिस्कस करना चाहूँगी, आपको बुक्स में या उन चीज़ों में शायद उस तरह नहीं मिलेगा. ये मेरी अपनी रिसर्च है और ये मेरा एक अपना ओपिनियन है, मे भी लोग मुझसे अग्री करें और नहीं भी करेंगे तो कोई इशू नहीं है, दे कैन पॉप इन एंड टॉक अबाउट इट. मुझे ऐसा लगता है कि आजकल जो बहुत ज़्यादा शोर मचा हुआ है एंटरप्रेन्योरशिप, व्हाट इज दिस एंटरप्रेन्योरशिप एंड हाउ यू लर्न इट. जो व्यूवर्स हमें देख रहे हैं, मेरा ये क्वेश्चन है और बहुत मज़ा आएगा, प्लीज़ इसका थ्रू आउट द शो आंसर देते रहिएगा कि हाउ यू बिकम एन एंटरप्रेन्योर. और अगर आपने अपने बच्चे को एंटरप्रेन्योर स्किल्स सिखानी है तो वो एंटरप्रेन्योर स्किल्स क्या है? हाउ यू स्टार्ट टीचिंग योर चाइल्ड टू क्रिटिकली थिंक, एंड देन हाउ यू क्रिएट दैट एनवायरनमेंट दैट चाइल्ड डू हिज स्टफ बाय हिमसेल्फ एंड डू ऑल दीज थिंग्स. जब आप छोटी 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 चीज़ों में अपने बच्चे को हर वक्त हेल्प करेंगे और उसको सोचने का मौका नहीं देंगे, उसको खुद से कुछ करने नहीं देंगे, तो व्हाट डू यू थिंक बाय टीचिंग एंटरप्रेन्योर एट द एज ऑफ 16, 14, 10 और इवन 8 इयर्स ओल्ड. बहुत सारे कॉलेज, बहुत सारे स्कूल दावा करते हैं कि हम एंटरप्रेन्योर स्किल्स सिखाते हैं, तो क्या आपको लगता है कि ये स्कूल से स्टार्ट होना चाहिए? इट स्टार्ट राइट फ्रॉम द होम. तो बिल्कुल दैट्स व्हाट माय रिसर्च इज. बिल्कुल और आप कुछ बिल्कुल कहना चाह रहे हैं? मैं आपको पता है कि हर दफा हर डोमेन से रिलेटेड, चूंकि मेरे घर में एक टॉडलर है, माय ग्रैंडसन वली मोहम्मद इज जस्ट टू टू एंड अ क्वार्टर,
you know, I'm going to, I have four kids and mashallah, four grandkids. So it's the cycle is going back again with Walima now. So, you know, वही चीज होती है कि अच्छा जी बच्चे के लिए डिफरेंट प्लास्टिक के ग्लास आ गए, बच्चे के लिए मेलामिन की या प्लास्टिक्स की प्लेट्स आ गई. अच्छा उसमें उसको दिया जा रहा है. तो दिस मैं इज द ये फर्स्ट कहता मिस्टेक हूँ, वी डू. हाँ एग्जैक्टली, मैं ये कहता हूँ कि भाई इसको आप शीशे के ग्लास में ही दें जिसमें हम पी रहे हैं, उसमें उसको भी दें, या छोटे साइज का एक ही पैटर्न के हमारे पास डिफरेंट तीन साइज के ग्लासेस हैं, आप उसको छोटे ग्लास में आप दे दीजिए पानी. अच्छा प्लेट्स उसको प्लास्टिक प्लेट्स में कि गिर जाएगी टूट जाएगी नुकसान हो जाएगा, आई हु केयर्स, गिर जाएगी गिर जाने दें, टूट जाएगी टूट जाने यस दें और आ जाएगी. बट यस चाइल्ड विल हैव द कॉन्फिडेंस, उसको एक इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स नहीं होगा कि यार ये मैं तो पतली कैसे बर्तनों में खा रहा हूँ, और जो मेरे पेरेंट्स हैं ग्रैंड पेरेंट्स हैं वो कुछ बहुत ही अच्छे बर्तनों में खा रहे हैं. सो वली मोहम्मद यूजेस द सेम सिल्वर वेयर, ही यूजेस द सेम प्लेट्स दैट वी डू, यूज द सेम ग्लासेस एंड थिंग्स लाइक दैट. वी डोंट टेंड टू फीड हर हिम एट ऑल. We give her sandwich and he will eat on his own. Yesterday, I taught him how to eat spaghetti's noodles with the fork, Great. and he kept spinning and you know Yeah. eating. And so learning They goes learn on. fast. Exactly, they pick up quickly. But I have seen parents who would not feed, who would feed their 6, 7 year old children as well. Like they wouldn't, नहीं खाते नहीं हैं, हमें खिलाना पड़ता है. I mean, that's Because they're not exactly. putting it in the right way, actually. Exactly. And if you're not going to teach your children right from the beginning, you're going to face this trouble throughout the development years. And maybe sometimes I have seen the people, the mothers with teens, they're struggling with it just because they know mama will feed, and mama Exactly. will cook whatever we say. No, mama is not supposed to cook whatever you say. Mama is a busy woman too. Mama has two legs, two hands, and mama gets tired too. So these kids need to understand this thing, and they need to respect whoever lives at the home, from father to mother to brother to sister to everyone, and they should have their own responsibilities. Choti choti age mein jab aap unko decision making nahi sikhate, to how they will become an entrepreneur? Pakistan mein to bas kehte hain ji har ek ko entrepreneur bana do. To entrepreneur nahi bana sakte aap. You need to be very much aware how you are making yourself comfortable with it, और अपने बच्चे को आप किस तरह से डेवलपमेंट फेजेस में से गुजार रहे हैं, उसके बाद आप फैसला कर सकते हैं कि ये आप अपने बच्चे को किसी भी चीज़ में इतना बड़ा डिसीजन लेने देंगे कि वो किसी चीज़ में इतना इन्वेस्ट करें या कहीं से इन्वेस्टमेंट्स लेके उसको करें. आई एम सॉरी, आई एम ब्रिंगिंग इन मैनी थिंग्स इन टू इट बिकॉज दे आर वेरी वेल कनेक्टेड. दैट इज द रीजन आई एम डूइंग इट. Absolutely. तो आप उस एज में कैसे अपने बच्चे पे ट्रस्ट करेंगे जो कि आप शुरू में एक ग्लास पानी का लेके उसके साथ ट्रस्ट नहीं कर रहे कि ये तोड़ देगा. सो गिव देम अ कॉन्फिडेंस, गिव देम अ ट्रस्ट, और वो भी आपको, दे विल रिटर्न योर ट्रस्ट, ट्रस्ट मी. Absolutely, absolutely. अच्छा वो बच्चे इंटेलिजेंट होते हैं, हम उनको अंडर एस्टिमेट कर रहे होते हैं बच्चों को एट टाइम्स. नाउ वली मोहम्मद, गोइंग बैक अगेन टू वली मोहम्मद, वो जिस ग्लास में पानी पी रहा है, ही सिप्स द वाटर एंड देन पुट्स द ग्लास ऑन द टेबल एंड पुशेस इट फार अवे फ्रॉम हिम, सो Yes. दैट बाय मिस्टेक ही कैन नॉट पुश इट डाउन और डजंट फॉल. I got touch, मेक yeah. श्योर दैट ही पुशेस इट ऑफ एंड दैट्स हाउ ही डेवलप्ड हैबिट्स. सो वी गिव हर वर्क, लाइक इफ आई एम ड्रिंकिंग टी और कॉफी, आई एम सिटिंग इन द फैमिली रूम, I give him the mug. I said, "Okay, take it and put it in the kitchen, baby." So he takes it, and I'm told that no, he's gonna drop, he's gonna break it, and I say, "I don't No, care." nothing happens like this, yeah. Nothing. And he confidently takes it off and then puts it on the countertop and then pushes it off so that it doesn't fall down. So that's the habit he's developing. He plays PS4 with me and then. He puts the controller back on the table where it belongs. So that's So something. that's what it is, and that's what I keep telling parents, that
You need to learn these things first before teaching your child, and you need to give Absolutely. trust to your child. और Absolutely. as for example, अभी हमारे स्कूल में पिछले दिनों डे केयर में एक एक्टिविटी हुई थी. द चाइल्ड दीज चिल्ड्रन आर द ग्रुप इज अंडर 1 ईयर और दे हार्डली क्रॉल. आई मीन दे क्रॉल एंड देन दे प्ले विद द थिंग्स एंड ऑल दैट. एंड वी गेव देम अ टास्क बिकॉज डेली बेसिस पे टीचर उनके साथ ये कर रही होती हैं कि टॉयज बीच में रखती हैं और फिर वो बच्चे क्रॉल करते हैं. दे आर 7 चिल्ड्रन इन दैट ग्रुप जो कि 1 ईयर बिलो है डे केयर में. तो उनके साथ एक्टिविटी करती हैं और फिर वो सारे बच्चों को कहती हैं कि पुट इट बैक इन द बास्केट, पुट इट बैक इन द बिल्कुल बास्केट. बिल्कुल एंड एंड व्हाट हैपेंस इज कि वो उन्होंने इस एक्टिविटी को तकरीबन 1 मंथ किया है और अब लिटरली ये है कि द टीचर इज नॉट सपोज टू टेलिंग दैम. बस थोड़ी देर बाद जब वो खेल लेते हैं तो दे स्टार्ट पुटिंग द दोज थिंग्स दोज टूल्स बैक इन द बकेट एंड एवरीबडी गेट्स सरप्राइज कि ये क्या हो रहा है. इट्स जस्ट एन री इन्फोर्समेंट, इट्स जस्ट बिल्कुल एन एक्टिविटी एंड दे आर लर्निंग बिकॉज द ब्रेन इज डिवेलपिंग वेरी फास्ट एंड दे आर लर्निंग वेरी क्विक. सो बिल्कुल दैट्स व्हाट इट इज. दैट्स ट्रू, दैट्स ट्रू. बिल्कुल आपने ठीक कहा. और दैट्स हाउ पीपल लर्न हाउ टू टाइडी अप स्टफ. अच्छा जी, कुछ कमेंट आ गए हैं, लेट्स टेक सम कमेंट्स. मोहम्मद शुएब अली हमारे व्यूवर भाई कह रहे हैं कि ग्रेट टॉपिक, थैंक यू सो मच जनाब, बहुत शुक्रिया. फिर कह रहे हैं कि लाइफ स्किल्स आर इम्पोर्टेंट इन लाइफ. तो बिल्कुल जनाब, लाइफ स्किल्स बहुत ज़रूरी हैं. करिंदर सिंह हमारे साथ हैं, हाय कह रहे हैं, थैंक यू जी, थैंक यू सो मच फॉर हॉपिंग ऑन द शो. मोहम्मद शुएब अली फिर फर्दर कह रहे हैं कि वी जस्ट फोकस ऑन ग्रेड्स नॉट लाइफ स्किल्स. हाँ बिल्कुल बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, फर्स्ट ग्रेड लाना है, सेकंड ग्रेड लाना है. फिर कह रहे हैं कि मॉन्टेसोरी एजुकेशन ऑल अबाउट दैट प्रैक्टिकल स्टडी राइट फ्रॉम द बिगनिंग. बिल्कुल बिल्कुल एग्जैक्टली. तकवा हमारी बेटी हैं, तकवा अहमद, माशाल्लाह. आपकी मुलाकात इनसे है, अस्सलाम वालेकुम कह रही हैं. वालेकुम अस्सलाम तकवा बेटी. फिर कह रही हैं कि शी इज वेरी नाइस पर्सन, आपको कह रही हैं, थैंक यू सो मच तकवा. थैंक यू तकवा. एफ आर हमाद हमारे साथ हैं, कह रही हैं कि नो डाउट ट्रस्ट गिव कॉन्फिडेंस, थैंक यू सो मच फॉर हॉपिंग ऑन द शो ऑल द वे फ्रॉम बहावलपुर. मोहम्मद शोएब अली कह रहे हैं कि इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग प्लेज एन इम्पोर्टेंट रोल इन चिल्ड्रन स्टडीज. एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली. डिस्कवरी बहुत जरूरी है, डिस्कवरी फेज जो है दैट इज इम्पोर्टेंट फॉर चिल्ड्रन. और कभी कभार पेरेंट्स जो है ना वो कहा जाते हैं कि बच्चा पूछता है व्हाट इज दिस व्हाट इज दैट और व्हाई इज दैट व्हाई इज दिस व्हाई इज दैट, बहुत परेशान हो जाते हैं. बट देर इज द डेवलपमेंट स्टेज के बच्चे को आप डिस्करेज ना करें उस वक्त. तो जो वो पूछ रहा है, चाहे वो अच्छा पूछ रहा है या बुरा पूछ रहा है, उसको आप उसको जवाब जरूर दें और उसको समझाने की कोशिश करें कि ये क्या है. You can give as much vocabulary as possible to your children. Absolutely. At that age. बिल्कुल. हसान चट्टा भाई हमारे साथ हैं लंदन से, कह रहे हैं सलाम फ्रॉम लंदन, थैंक यू सो मच ना, बहुत शुक्रिया आपका. अच्छा जी शाफिया, हमने सेल्फ हेल्प की तो हमने बात कर ली, लेट्स टॉक अबाउट अवेयरनेस. व्हाट काइंड ऑफ अवेयरनेस आर वी टॉकिंग अबाउट? अवेयरनेस पे जब हम बात करते हैं, अडैप्टिवनेस पे हम बात करते हैं, तो ये एनवायरनमेंट अडैप्टिवनेस भी आ जाती है. बट अवेयरनेस की अगर आप बात करते हैं तो अवेयरनेस इज राइट फ्रॉम द बिगनिंग. सेम अवेयरनेस में आपको अपनी ज़ात की अवेयरनेस, अपने सराउंडिंग की अवेयरनेस, अपनी फैमिली की अवेयरनेस, अपने रिलेशंस की अवेयरनेस, उनकी वर्थ की अवेयरनेस, आपको अपने फ्रेंड्स की अवेयरनेस, आपको राइट रॉन्ग की अवेयरनेस, आपको झूठ सच की अवेयरनेस, सर यू सी इसमें सब कुछ आ जाता है. पेरेंट बच्चे को ग्रूम करने में बहुत बड़ी एफर्ट्स पुट कर रहे होते हैं, लेकिन आई हैव नोटिस कि छोटी छोटी बातों में वो निगलेक्ट हो जाते हैं. छोटी छोटी बातों में सच बोलना सिखाएं बच्चों को. सच बोलना बहुत ज़रूरी है. अगर एक बच्चे को सच बोलने की आदत पड़ जाएगी तो ट्रस्ट मी दे आर नॉट गोना लैग बिहाइंड, दे विल डेफिनेटली प्रोग्रेस बिकॉज दे डोंट नो वट लाई एज. और बच्चों को अच्छा इंसान बनने की अवेयरनेस दें. What is the right person in this world? इंसान की वर्थ क्या है? इंसान क्या अपने पैसे से पहचाना जाता है?
अपनी पर्सनालिटी से पहचाना जाता है, अपने ब्रॉड टिप्स से पहचाना जाता है, कैसे पहचाना जाता है. वी बीइंग पेरेंट्स इन दिस मॉडर्न वर्ल्ड ट्राइंग टू टीच किड्स टू अर्न. That's a system thing which is going on. We need to give them values. We need to give them understanding. We need to teach them the halal money, haram money. We are Muslims, we believe on that. So all kind of education comes in it. Agar hum education ki baat karte to definitely Islamic education bhi isme aati hai. Achhi values isme aati hai, jo hume hamara religion achhe tarike se de raha hai. We should be adopting that and we should be transferring it to our children also. So awareness is do not hide the truth from children. Give them a trust. Hum being parents kehte hain ki ye right age nahi hai bachche ko ye baat batane ke liye, lekin wo baat ek acche tarike se mold karke bhi batai ja sakti hai ki ek naha bachche mein develop ho jaye, and later on you can create stages for that awareness from step by step, and then your child has that understanding that how he will conceive it. To conceive, aapko pata hai aapka bachcha kis tarah karega, isliye aapne decide karna hai ki kis had tak aur kitni information apne bachche ko denge. There is no way ki aap unko ek wrong information deke kahe kyunki abhi isme understanding ka wo nahi hai, to isliye humne usko yun keh diya. Samjhega nahi. Don't ever do that to your children. In later phase they will say, oh, hamari mother to humse sab kuch chupati thi, dad chupate the, haqeeqat to ye hai, yun hai. Kal ko unhone duniya mein nikalna hai, duniya unko sugar coated nahi milegi. Yes, they will tell what it is, and actually ho sakta hai aur bhi worse karke bataya jaye. To isliye you need to give your child an awareness aur unko ready karna hai society ke liye, acha human being banne ke liye, aur apni zaat mein happy rehne ke liye. Aapne inner accountability sikhai ki how you can be a happy person. Happiness is that important. So I believe I have made my point clear. Bilkul. Aapne bilkul clear kar diya point. Humne baat ki self help ki, aur humne baat ki awareness ki, adaptiveness ki. Aur Mohammed Shoaib Ali keh rahe hain ki missed first four shows. कोई बात नहीं जनाब, फेसबुक लाइव का फ़ायदा ये है कि ये शोज़ सारे रिकॉर्ड हो जाते हैं और आपको आप बाद में भी देख सकते हैं. आप यूट्यूब पर ये चैनल सर्च कर सकते हैं, द एजाज कुरैशी शो अगर आप लिखेंगे तो आपको यूट्यूब पर ये चैनल नज़र आ जाएगा. उसको आप सब्सक्राइब कीजिए और इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोज़ आपको देखने का मौका मिलता रहेगा और कुछ ना कुछ सीखने का आपको मौका मिलता रहेगा. तो ये जो चार शोज़ आपने मिस किए हैं, शाफिया का और उससे पहले वाला शो जिसका टॉपिक था होलिस्टिक चाइल्ड डेवलपमेंट, वो भी आप ज़रूर देखिएगा. और आपके फैमिली में, आपके अजीज़ अकरबा में, दोस्तों में अगर कुछ लोग ऐसे हैं जिनके छोटे बच्चे हैं, टॉडलर्स हैं, या अभी न्यू बॉर्न हैं, या आपके टू बी मॉम एंड डैड हैं, उनको आप ये इंफॉर्मेशन पहुँचा सकते हैं. दैट विल बी अ सबका जारिया फॉर यू. और फिर कह रहे हैं कि वी जस्ट स्टडी बट नॉट अप्लाई देम इन आवर रियल लाइफ, अवेयरनेस विद प्रैक्टिकल. बिल्कुल ठीक कह रहे हैं. हम सीख लेते हैं लेकिन उनको हम अप्लाई नहीं करते, या हम बातें करते हैं लेकिन उनको हम अप्लाई नहीं करते अपनी लाइफ में. बिल्कुल. इस पे मैं थोड़ा सा बात करना चाहूंगी. जी प्लीज. अप्लाई की जहां तक बात है तो मुझे पेरेंट्स को ये मैसेज देना है कि आपको फर्म होना है इसके लिए. इसमें कोई बहुत बड़ी साइंस हिडन नहीं है, कि इसमें कोई बहुत बड़ी साइंस नहीं छुपी हुई कि आपको उसको प्रैक्टिस करने के लिए पूरा अपने आप को तैयार करना पड़ेगा और आपको ये सब. इसका इट्स जस्ट अ माइंड सेट. आप थोड़ा सा अपने घर का इन्वायरमेंट इस तरह से बना लें कि आपने खामखा एक जो बच्चे को रोक रुकावट करते हैं वो नहीं करनी. आपने क्रिटिसिज्म नहीं बच्चे पर बहुत ज़्यादा करना, और बच्चे को एक हैप्पी, मैं वर्ड हैप्पी बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ, आप मेरे जितने शोज़ में देखेंगे आपको ये ज़रूर वर्ड मिलेगा. हैप्पीनेस इज़ द की फॉर योर चाइल्ड सक्सेस. आप अगर हैप्पी हैं ना तो आपका बच्चा हैप्पी होगा, वो कभी भी एनजाइटी में नहीं आएगा, वो कभी भी हाइपर चाइल्ड नहीं बनेगा. अगर कभी उससे कुछ गलती हो भी जाती है तो काइंडली टेल योर चाइल्ड इट्स ओके बेटा, यू कैन डू इट, और डोंट डू इट नेक्स्ट टाइम, आई ट्रस्ट. And when you say I trust you, don't do it next time,
अगर वो नेक्स्ट टाइम करे भी तो डोंट शो हिम दैट यू नो, गिव हिम अनदर चांस. व्हाट वी डू इज वी स्टार्ट राइट फ्रॉम दैट. मैंने तुम पे ट्रस्ट किया, मैंने तुम्हें कहा था ऐसा मत करना, फिर तुमने वही किया और फिर पता क्या होगा, फिर सारी जिंदगी आप यही करेंगे. इट्स नेवर गोना गेट सॉल्व्ड. तो आपने अपने आप को थोड़ा सा पोलाइट कर लें, थोड़ा सा फर्म. यू डोंट नीड टू बी हार्श एंड ट्रस्ट मी द लाइफ विल बी ब्यूटिफुल. बिल्कुल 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 ठीक कहा आपने. ट्रस्ट कीजिए, बहुत जरूरी है. शाफे, हमने पांच डोमेन्स कवर किए अल्हम्दुलिल्लाह, चार को आपने रिकैप कर दिया, पांचों डोमेन आज हमने डिस्कस किया. और आई होप के दिस सेशन वुड हैव बीन इंफॉर्मेटिव फॉर द पीपल हु हैव टॉडलर्स अराउंड देम एंड जिनकी एज डेवलपमेंट की है, और जो लोग अब न्यूली पेरेंट्स बनने वाले हैं उनके लिए भी बहुत ज़रूरी है कि इन सेशंस को ज़रूर देखें. क्या आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा हमारी ये मिनी सीरीज जो हमने पांच छह सेशंस एक्चुअली किए, इसकी कैसा आपका एक्सपीरियंस रहा शो पर? फॉर मी इट वाज वंडरफुल बिकॉज मैंने लाइव ये फर्स्ट टाइम किया है लाइक पेरेंटिंग पे सेशंस. वैसे मेरे पास क्लाइंट्स हैं जो मुझे ओवर द फोन मैं उनको कंसल्टेंसी देती हूँ, लेकिन लाइव कभी इस तरह से मैंने बहुत ज़्यादा कंसल्टेंसीज नहीं दी और लाइव शोज़ नहीं किए. लेकिन ये है कि वैसे आपको पता है ऑन एयर मैं जाती रहती हूँ पाकिस्तान टेलीविज़न पे भी और बाकी और चैनल्स वगैरह भी होता रहता है, और पेरेंटिंग सेशंस वन ऑन वन भी देते हैं, उसके बाद ग्रुप्स में भी देते हैं. अभी रिसेंटली भी मेरे पेरेंटिंग सेशंस काफ़ी सारे चल रहे होंगे, आपको तो पता ही है, यू हैव एन आइडिया. तो दिस वॉज द न्यू एक्सपीरियंस फॉर मी and I must say it was a wonderful experience and it's a new platform for me as well, and I must thank you to you and this platform also ke mujhe bahut maza aaya aur I hope jin logo ne ye show dekha hoga unhone bhi bahut kuch sikha hoga aur main commit to nahi karti lekin inshallah taala hope hona chahiye. I'm hoping ke hum bahut kuch aur leke aayenge apne audience ke liye और बहुत अच्छी अच्छी चीजें पेरेंटिंग में लेके आएंगे. इट वाज जस्ट अ स्टार्ट एंड दैट्स व्हाट आई फील. ग्रेट ग्रेट, थैंक यू सो मच फॉर द फीडबैक, आपका बहुत शुक्रिया. डॉक्टर प्रवीण पटेल हमारे यहाँ की सेलिब्रिटी हैं माशाल्लाह से, बहुत अच्छे दोस्त हैं हमारे इंडिया से, इनका ताल्लुक है, टोरंटो में रहते हैं. कह रहे हैं कि सलाम, वालेकुम अस्सलाम जनाब. फिर कह रहे हैं कि यू आर दी हैप्पीनेस और यू आर दी सेलिब्रिटी कह रहे हैं, और इन्होंने शेयर किए पोस्ट, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग. मोहम्मद शोएब अली कह रहे हैं कि प्लीज स्टार्ट शोज ऑन अर्ली चाइल्ड एजुकेशन. ग्रेट, अच्छा जी, क्या बात है, क्या बात है. इसी के बारे में ये इनकी डिमांड है जी. बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया. अब्दुल गफूर पवर साहब हमारे रेगुलर व्यूअर हैं, आज बड़ी देर से शो पर आए जबकि शो तकरीबन खत्म होने वाला है. कह रहे हैं कि नाउ माई सन हैज स्टॉप्ड हिज स्क्रीन लाइफ, नाउ वी डोंट सिट इन होम एंड कीप ऑन मूविंग टू कीप हिम बिजी इन अदर एक्टिविटीज. बिल्कुल, फिजिकल एक्टिविटीज करना बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है. एग्जैक्टली, थैंक यू सो मच. Shafia, on behalf of Dreams Television, the Aijaz Qureshi show, previously also known as the Daydreamer show, tamam viewers, meri taraf se, jin logon ne comment kiye, jo log baad mein show ko dekhenge recording, un tamam ki taraf se aapka bahut bahut shukriya. Thank you so much for hopping on, giving us so much valuable information, giving us your time out of your personal time, family time, and I have no words to thank you for that. Pleasure is all mine, and inshallah ta'ala always available. Thank you, thank you. Nurulain Qureshi from Karachi is appreciating, thank you so much. Simon Sajjad all the way from Switzerland, she is saying great, thank you so much, Simon Sajjad. And Dr. Praveen Patel is saying, Shafia madam, may I interview you? Bilkul janab, aap inko inbox kijiye aur aap inse डेफिनेटली आप कॉन्टेक्ट कीजिए, आपको ये बताएंगी. थैंक यू सो मच व्यूअर्स. आज हमारे साथ मेहमान थी शाफिया रफीक, जो कि अर्ली चाइल्ड एजुकेशन की कोच हैं,
और एजुकेशनिस्ट हैं, स्पीकर हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, ECCE एक्सपर्ट हैं, ECD एक्सपर्ट हैं, और इनका अपना लिटिल फेलो डे केयर एंड एलिमेंट्री स्कूल है इस्लामाबाद में, जिसकी CEO ओनर और प्रिंसिपल भी हैं। तो इंशाल्लाह अगले किसी और शो में आप इनको जरूर हमारे साथ देखेंगे। शाफिया कौर, मुझे इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना और अपने आसपास के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह हाफिज़।